हेलो दोस्तों, आज हम आपको कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में बताएंगे। यह सिरप फिजर कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसको आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से ले सकते हैं। इसका यूज सूखी खांसी को दूर करने के लिए किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को सर्दी जुकाम, नाक बहना, गले में जलन या सूखी खांसी की प्रॉब्लम होती है, तब इस सिरप को दिन में 2 से 3 बार लेने की सलाह दी जाती है। सूखी खांसी और सर्दी जुकाम को ठीक करने का यह बहुत ही अच्छा सिरप है। यह अल्कोहल फ्री और कोडिन फ्री भी होता है। इसको आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से ले सकते हैं।